किसान यूनियन ने बरवाला में किसानों के हक में आवाज बुलंद की। बहादुर राणा ने बरवाला की दुकानों को करवाया बंद। भारत बंद का किया समर्थन। किसानों के समर्थन में भारत बंद का किया था इन्होंने समर्थन। चैनल 18 भारत के लिए पंचकुला से अभिषेक यादव की ये रिपोर्ट। उसके बाद हमने बरवाड़ा मार्केट में दुकानदारों से बंद की अपील की और जिसका सभी दुकानदार व्यापारी भाइयों ने हमारा सहयोग किया। आज पूरा बाजार बंद है, 3 बजे तक बंद रहेगा। उसके बाद सभी किसान साथी हमारे साथ आकर के यहाँ पर नेशनल हाईवे पर बैठे हैं, जो आज हमने 3 बजे तक जाम का ऐलान किया हुआ है।